गाइस कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। उम्मीद करता हूँ आप भी सब ठीक ठाक होंगे। गाइस माशाल्लाह से अब गर्मी कट ही गई है। अब थोड़े दिन रह गए हैं, एक माह रह गया तकरीबन गर्मियों का। वो भी अल्लाह ताला खैर से गुजरवा दे। बहुत शदीद गर्मी पड़ी है। आप लोगों की भी जो सा ना मैं समझ सकता हूँ क्या कंडीशन होगी गर्मी में। अल्लाह ताला सबको हिम्मत दे। अब इंशाल्लाह 14 अगस्त भी आ रही है, तो पहले इससे मैंने कहा बाइक को अपना थोड़ा सा रेडी कर लूँ। बाइक में थोड़ा सा काम करवाना था, काफ़ी टाइम से बाइक का काम नहीं करवाया क्योंकि टाइम भी नहीं मिला था, गर्मी भी इतनी थी। बस ये है कि चल सो चल काम ही चल रहे थे, तो मैंने कहा चलते हैं बाइक का काम करवाते हैं। और थोड़ी सी गली में भी आज हमारे ना पौधे वगैरह लगवाने हैं, उसके लिए मिट्टी शट्टी मंगवाई है, वो भी आपको दिखाऊंगा। उसके बाद देखते हैं आज की क्या एक्टिविटीज़ है। आपको मैंने कहा आज व्लॉग बना के दिखाता हूँ। अब 14 अगस्त आ रही है, इंशाल्लाह अगस्त 14 अगस्त का भी बनाएंगे। फ्लैग भी मैंने लगा दिया है, वो भी आपको दिखाऊंगा अभी व्लॉग में। तो उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत होंगे। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं है तो फ़ौरन कर दें, बेल आइकन प्रेस करें, कमेंट ज़रूर किया करें, अपने भाई को सपोर्ट करें। चलते हैं बाइक का काम करवाने, अब देखते हैं अभी क्या होता है। ओके जी गाइस, तो ये देखें इसके अंदर से पुराना फ़िल्टर निकला है और वो क्या उसकी हालत हुई भी थी, टूटा हुआ था। अभी न्यू फ़िल्टर डाला है और ऑयल भी निकाल रहे हैं। अभी इसके अंदर न्यू ऑयल डालेंगे। ये देखें, ये गुस्से वाली आंखें, हर वक्त बाइक को गुस्सा चढ़ा रहता है। और वो अभी देखें ये ऑयल निकला है। ये कौन सा है ना, 1000 किलोमीटर चल गया था। गर्मियों में ऑयल का बहुत ख्याल रखना चाहिए, और वैसे भी गर्मी हो या ना हो, लेकिन बाइक का ऑयल और फ़िल्टर टाइम पे चेंज करवाना चाहिए। तो इसलिए मैंने कहा इसका ऑयल भी चेंज करवाता हूँ, फ़िल्टर भी, और छोटे छोटे जो भी काम थे वो करवाता हूँ। बाइक परफेक्ट होनी चाहिए। ये देखें जी, मैं हमेशा कोल्टेक्स का ऑयल डालता हूँ हमेशा बाइक के अंदर, क्योंकि इसकी पिक बहुत अच्छी होती है, एवरेज अच्छी होती है, और उसके बाद बाइक आपका परफेक्ट रहता है। ये मैंने अभी इसके अंदर न्यू फ़िल्टर लगवा के और अब न्यू जो सा ना ऑयल इसके अंदर ऐड कर रहे हैं माशाल्लाह से जी। अब बाइक हमारी दौड़ेगी। और अभी ये देखें जी, इसके अंदर सारा ऑयल ऐड हो रहा है। अभी मैंने कल बाइक खुद ही वॉश की थी, देखें कितनी ज़बरदस्त चमक गई है। क्लीन एंड क्लियर चीज़ रखता हूँ मैं हमेशा, तभी मेरी बाइक जो है ना परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जी इसकी क्लच की तार टूटने वाली थी, तो मैंने इससे पहले ही इसको चेंज करवा दिया। मैंने कहा ये ना हो खुदा न खास्ता कि बाइक चलते हुए कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम करे, तो जो भी काम होता है अगर आप पहले करवा देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि खुदा न खास्ता बड़े नुकसान से इंसान बच जाता है। तो अभी ये देखें जी, घर में आया हूँ और ये मिट्टी आ गई है पौधे शौधे लगने के लिए। अभी ये मिट्टी पहले डाल के जा रहे हैं, कल आएंगे मज़दूर और यहाँ पे पौधे भी लगेंगे इंशाल्लाह, वो भी आपको दिखाऊंगा। अभी हमारा क्योंकि बाहर सारा ये अल्हम्दुलिल्लाह ये नया सारा सेटअप बन जाएगा। पौधा वैसे भी लगाना चाहिए, 14 अगस्त आ रही है तो पौधा लगाना बहुत ज़रूरी है। ये देखें जी, मेरा अल्हम्दुलिल्लाह फ्लैग है। ये मैंने 14 अगस्त के 1 अगस्त को ही लगा दिया था। अभी देखेंगे अगर 14 अगस्त से पहले और भी कुछ सजावट वगैरह करनी हुई तो करेंगे। आप भी ज़रूर करें, क्योंकि जी अपने मुल्क से प्यार है तो ज़रूर दिखाना चाहिए। वो जी ट्राली जा रही है और ये पौधों की मिट्टी डाल। गाइस, ये है मेरा फ़्लैग जो मैंने लगा दिया है। पहले मेरा इरादा था वहाँ लगाने का, लेकिन फिर मैंने कहा नहीं यहाँ पे ठीक है, ताकि जो सा है ना फ्लैग को अच्छे से वीडियो में भी आ जाए। घर वाले भी कहते हैं अपना घर के बिल्कुल टेरेस पे लगाओ, इधर छत पे लगाना, यहाँ बहुत ज़्यादा ऊंचा हो जाएगा। और फिर वो बार बार फिर अगर ये है कि कहीं उड़ ही ना जाए, इसलिए आप माशाल्लाह ये देखें कितना प्यारा हमारा जो फ्लैग लग रहा है। 14 अगस्त को इंशाल्लाह और भी इसको कुछ झंडियाँ शंडियाँ लगाएंगे, लेकिन ये मैंने 1 अगस्त को ही लगा दिया था। और ये बच्चों ने बाजों का शोर शुरू कर दिया है, अभी आपको आवाज़ आ रही होगी। तो जो सा है ना, बस अब 14 अगस्त को बाजों का शोर ही होना सारी जगह। जी गाइस, तो आज मैंने अपनी फेवरेट भिंडी की सब्ज़ी बनवाई है। ये देखें माशाल्लाह, आज हम डिनर में खाएंगे। तो मैंने कहा आपको रात का डिनर भी दिखा दूं क्या बना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।